पोको X3 Pro इस मॉडल में प्रॉब्लम है साउंड का, इसमें लाउड स्पीकर काम नहीं कर रहे। तो ये फ़ोन मेरे पास गोंदिया से आया, मेरे दोस्त ने भेजा है और गोंदिया के किसी दूसरे टेक्नीशियन ने इसके ऊपर ऑलरेडी काम करके देख चुका है, मगर उनके पास ये सक्सेस नहीं हुआ। उसके बाद ये मेरे दोस्त के पास गया तो उन्होंने ये मोबाइल मेरे पास भेजा है। तो यहाँ पर लाउड स्पीकर की माइनस प्लस लाइन के ऊपर रीडिंग चेक करना है, यहाँ पर रीडिंग बिल्कुल भी नहीं दिखा रहा है। और इसका लाउड स्पीकर का साउंड स्टोरियो होता है, ठीक है। अगर नीचे वाला लाउड स्पीकर ख़राब है तो ऊपर वाले में आवाज़ आनी चाहिए, मगर इस फ़ोन में ना ऊपर वाले में आवाज़ आती है ना नीचे वाले में आती है। हालांकि इसमें मैंने रीडिंग चेक किया तो नीचे वाले लाउड स्पीकर की तरफ रीडिंग जो आनी चाहिए वो नहीं आ रही है। माइनस प्लस लाइन के ऊपर बिल्कुल पूरी तरह से ट्रैक वो खाली दिखा रहा है, ठीक है। वो खाली क्यों दिखा रहा है उसको भी हम चेक करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों नीचे वाले लाउड स्पीकर की आईसी को यहाँ पर छेड़ा हुआ है, आप देख सकते हैं। यहाँ से ऊपर का कवर निकाला हुआ है और इस आईसी को छेड़ा हुआ है, ठीक है। ये जो आईसी होती है, नीचे वाला जो लाउड स्पीकर होता है जो सीसी बोर्ड की तरफ होता है, उसके लिए ये आईसी लगी होती है, ठीक है। यहाँ पर 2 लाउड स्पीकर की ऑडियो एम्पलीफायर आईसी होती है, ठीक है। यहाँ पर भी रीडिंग हम चेक कर रहे थे, यहाँ पर भी रीडिंग नहीं दिखा रहा। आप देख सकते हैं ये जो 0 ओम के रजिस्टर लगे हुए हैं इनके ऊपर रीडिंग नहीं आ रही है, ठीक है। और ये जो स्पीकर है दोस्तों, ये ऊपर वाला स्पीकर है, ये भी बजता है जब रिंग बजती है तब, और उसकी ऑडियो एम्पलीफायर ऐसी यहाँ पर होती है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर छेड़ा हुआ बिल्कुल भी नहीं है। और यहाँ पर जो आप 4 पॉइंट देख रहे हैं, ये सीपीयू से ट्रैक आती है, टेस्ट पॉइंट है, और ये ऑडियो सिग्नल के ट्रैक है, ठीक है। ये टेस्ट पॉइंट जो है टेस्ट पॉइंट ऑडियो सिग्नल के हैं, और ये सारे सिग्नल ये जो इसके अंदर जो ऑडियो एम्पलीफायर ऐसी लगी है उसके अंदर जाते हैं, ठीक है। तो ये सारे सिग्नल दोस्तों सीपीयू से आते हैं। और तो यहाँ पर ऊपर वाले स्पीकर के लिए और नीचे वाले स्पीकर के लिए दोनों के लिए अलग अलग सिग्नल निकलते हैं सीपीयू से, और ये दोनों सीपीयू के सिग्नल अलग अलग होते हैं, ये आपस में बिल्कुल जुड़े नहीं रहते, ठीक है। तो यहाँ पर अगर एक हाथ भी अगर ट्रैक मिसिंग अगर है तो ऑडियो सेक्शन काम नहीं करेगा। यहाँ पर सिर्फ माइक काम कर रहा है इस फ़ोन में, बाकी सारे साउंड बंद है, ठीक है। टोटल साउंड इसका बंद है, सिर्फ और सिर्फ माइक काम करता है। अगली पार्टी को सिर्फ आवाज़ जाता है, माइक काम करता है ओनली, बाकी कोई भी स्पीकर इसमें काम नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों ये जो आईसी है ये छिड़ी हुई आईसी, और इसको रिवॉल्व कर नहीं लगाया है बंदे ने, इसको ऐसे ही लगा दिया है। तो हम इसको रिवॉल्व करेंगे और इसके ऊपर जो डॉट होता है आईसी के ऊपर, जो आईसी को किस तरह से लगाना चाहिए उसका एक डॉट बना रहता है, वो डॉट भी यहाँ पर नहीं है। तो मैं कैसे लगाना है आईसी को वो भी मैं आपको बताऊंगा। अगर आईसी के ऊपर कोई मार्किंग वगैरह नहीं रहती है कि हमें आईसी किस तरह से लगाना है, वैसे अगर कोई मार्किंग नहीं रहती है, कुछ आईसी के ऊपर के नंबर घिस जाते हैं और डॉट भी गायब हो जाता है, तो ऐसे में हम आईसी कैसे लगाएंगे वो मैं बताऊंगा आपको। अब दोस्तों इसके साइड में ही माइक सेक्शन की आईसी लगी है, यहाँ से माइक के सिग्नल निकलते हैं, माइक के लिए सब सप्लाई निकलते हैं। इसको भी मैं रिवॉल्व कर लगाऊंगा क्योंकि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा गंदगी हो चुकी थी और मुझे डाउट था, इसलिए मैंने इसको भी निकाल लिया और मैं इसको भी रिवॉल्व कर लगाऊंगा क्योंकि गंदगी मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। सीपीयू की तरफ से आने वाले ट्रैकों को यहाँ से चेक करना। ये जो बॉल्स है इनके ऊपर सीपीयू के सप्लाई होते हैं और सेम टू सेम सप्लाई ऊपर वाले स्पीकर के लिए भी होते हैं। और उन सप्लाई को चेक करने के लिए अब ऊपर वाले ऑडियो एम्पलीफायर आईसी के नीचे सीपीयू सिग्नल जा रहे कि नहीं जा रहे, ये चेक करने के लिए हमें ऑडियो एम्पलीफायर आईसी को निकाल कर चेक करना पड़ेगा। ऊपर वाले स्पीकर की जो आईसी होती है लाउड स्पीकर आईसी, उसको निकालना पड़ेगा। लेकिन मैं उसको नहीं निकालूंगा, मैं कोशिश करूँगा कि इसी को लगाने के बाद साउंड काम करने बैठ जाए। तो अब क्या है दोस्तों, आईसी के ऊपर जो डॉट होता है वो डॉट यहाँ पर नज़र नहीं आ रहा है, ना नंबर दिख रहा है ना डॉट दिख रहा है। तो अब हमें आईसी लगाना कैसे, ये पता चलेगा कैसे। तो यहाँ पर आप जैसे देख सकते हैं, ये जो 2 ट्रैक है ये वाली, ये 2 ट्रैक एक ही बॉल्स के हैं, ठीक है, दोनों बॉल्स एक ही ट्रैक के हैं।
तो ये 2 बॉल्स हमें आईसी के ऊपर ढूंढना है, सेम टू सेम अगर मिल रहे हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं जो 3 बॉल्स है ऊपर की तरफ, दोस्तों यहाँ पर हमें ये इस तरह से हमें 3 ट्रैक चेक करना है, ठीक है। मैं यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ, ये जो 3 बॉल्स है, ये 3 बॉल्स है, ये 3 बॉल्स ये वाले ट्रैक के, ठीक है। तो यहाँ से हमें क्या करना है, बिल्कुल सेम ऐसी हमें आईसी लगा देना। मैं अभी इसको घुमा दूंगा तो जो 3 बॉल्स है एकदम उसी जगह पे आएंगे, ठीक है। ये वाले देख सकते हैं, यहाँ पर जो 2 बॉल्स है वो एक ही ट्रैक के हैं, उनको भी हमें यहाँ पर चेक करना है, ठीक है दोस्तों। ये यहाँ पर ये आप देख सकते हैं, मैं चेक कैसे कर रहा हूँ, बस ऐसे ही हमें चेक करना है। ये हो गया। तो ये 2 ट्रैक जो है, ये 2 बॉल्स है, ये एक ही बॉल्स है, उसके ऊपर के जो 3 बॉल्स है वो भी एक ही है, ठीक है। तो हमें ऐसे ही बॉल्स चेक करना है आईसी के ऊपर भी, जैसे कि मैंने अभी यहाँ पर चेक किया, ठीक है। ये नीचे वाले जो 3 बॉल्स है ये वाले, ये एक ट्रैक के, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हैं बोर्ड के ऊपर भी घिस चुकी है ट्रैक है, ये जो ये तीनों बॉल्स एक ही है। तो मैं आईसी को अभी ऐसे घुमा दूंगा और इस तरह से इसमें लगा दूंगा। आईसी के ऊपर अगर डॉट नहीं है तो हमें ऐसे ही बॉल्स, एक जैसे बॉल्स को चेक कर कर आईसी को लगाना पड़ेगा। ऐसे ऐसे हमें समझ में आएगा कि वो आईसी सही लग रही है कि नहीं लग रही है। अब यहाँ पे डॉट नहीं है, मैंने एक ही ट्रैक के बॉल्स को ढूंढा मैंने बोर्ड के ऊपर, और आईसी के ऊपर भी हमें एक ही ट्रैक के बॉल्स को ढूंढना है जिसमें सेम रीडिंग दिखाएगा। तो हमें समझना है कि बस आईसी हमें इस तरह से लगाना है। तो अब दोस्तों यहाँ पर ये मैंने आईसी लगा लिया। अब मैं यहाँ पर माइनस प्लस लाइन के ऊपर इसकी रीडिंग चेक कर रहा हूँ। तो यहाँ पर अभी रीडिंग दिखा रहा है, दोनों पॉइंट के ऊपर रीडिंग दिखा रहा है, लाउड स्पीकर के सप्लाई के ऊपर, ठीक है। पहले नहीं दिखा रहा था, लेकिन साउंड अभी भी नहीं आ रहा है इसमें। मैं सेटिंग में गया, सेटिंग में जाने के बाद साउंड चेक किया, साउंड इसमें अभी भी नहीं आ रहा था। तो फिर मुझे ऐसा लगा कि ऊपर वाला जो स्पीकर है उसके ऑडियो एम्पलीफायर आईसी को सीपीयू से शायद सिग्नल ना मिल रहे हो, क्योंकि साउंड का प्रॉब्लम जनरली सीपीयू से ही आता है। ऑडियो सिग्नल के लाइन के बॉल्स बोर्ड से छूट जाते हैं, इसलिए साउंड पूरी तरह से बंद है। अब मैंने नीचे वाले लाउड स्पीकर की आईसी के बॉल्स को चेक किया था, उसमें सीपीयू से सिग्नल की लाइन ओके थी, मगर मैंने ऊपर वाले स्पीकर के लाउड स्पीकर आईसी को छेड़ा नहीं, तो वहाँ के सिग्नल लाइन को मैं चेक नहीं कर पाया। तो हो सकता है सीपीयू से भी ये दिक्कत रहती है। तो मैं इसमें क्या करता हूँ, सीपीयू को रिवॉल्व कर लेता हूँ। दोस्तों मैंने इसका सीपीयू भी रिवॉल्व कर डाला, सीपीयू रिवॉल्व किया, उसके बाद भी इसमें साउंड नहीं आया। अगर इसमें मैं रिंगटोन में जाके इसका चेक करता हूँ तो इसमें एरर लिखा हुआ अभी भी आ रहा है, और मुझे हल्का हल्का ये बोर्ड हीट भी महसूस हुआ। इसमें हीटिंग का प्रॉब्लम भी मुझे ऐसा लगा कि मोबाइल हीट हो रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पर एरर आ रहा है, सीपीयू रिवॉल्व करने के बाद भी सेम प्रॉब्लम है, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम मैंने कैसे निकाला हूँ वो आपको मैं बताऊँगा। तो आप इसमें देख सकते हैं ये आईसी को मैंने रिवॉल्व कर कर लगाया था। अब हो सकता है इसके पहले जिस टेक्नीशियन ने इसके ऊपर काम किया उस टेक्नीशियन ने ये आईसी को बदल कर देखा था, लेकिन साउंड नहीं आया। आईसी बदलने के बाद भी साउंड नहीं आया, तो उसने पुरानी आईसी को वापस इसमें लगा दिया। अब ऐसे में हो सकता आईसी उल्टी लग गई होंगी जिसकी वजह से ये शॉर्ट हो गई, या फिर ये पहले से ही शॉर्ट रही होंगी, लेकिन उस टेक्नीशियन ने दूसरी आईसी लगाया फिर भी साउंड नहीं आया, तो उसने दूसरा काम ना करते हुए पुरानी आईसी को लगाकर वापस कर दिया। लेकिन मैंने इसका सीपीयू रिवॉल्व किया, और यहाँ पर पावर आईसी के ऊपर का जो कॉपर प्लेट होता है उसको भी मैंने निकाल दिया, क्योंकि वो अंदर की तरफ दबा हुआ था जिसकी वजह से शॉर्टिंग हो सकती थी, इसलिए मैंने उसको निकाल दिया। और फिलहाल दोस्तों इसका ऑडियो एम्पलीफायर ऐसे मैंने बदल दिया, तो इसमें साउंड अभी आ चुका है। तो अगर आपके पास ऐसे कोई प्रॉब्लम आते हैं जिसमें साउंड का प्रॉब्लम है, तो प्रॉब्लम कहीं भी हो सकती है, सीपीयू से हो सकती है, ऑडियो एम्पलीफायर आईसी से हो सकती है। अगर आपके मोबाइल में स्टोरियो साउंड है जिसमें डबल स्पीकर होते हैं ऊपर नीचे दोनों तरफ, तो वहाँ पर डॉल्बी साउंड होता है, और ऐसे में फ़ोन में 2 एम्पलीफायर ऐसा हो सकता।
अब 2 ऑडियो एम्पलीफायर आईसी में से अगर एक भी आईसी ख़राब अगर हो जाएंगी तो पूरा टोटल साउंड बंद हो जाएगा, पूरी तरह से साउंड बंद हो जाएगा, कोई भी स्पीकर काम नहीं करेगा। तो हमें चेक करना है, प्रॉब्लम कहीं भी हो सकती है, सीपीयू में हो सकती है या ऑडियो एम्पलीफायर आईसी में हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर फिलहाल दोस्तों साउंड आ चुका है, मैं आपको यहाँ पर चेक कर दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं इसमें भी साउंड आ रहा है। मैंने इसका ऑडियो एम्पलीफायर को रिप्लेस कर दिया है जो कि शॉर्ट हो गया था, और इसमें अब दोनों स्पीकर काम कर रहे हैं, ऊपर वाला और नीचे वाला दोनों स्पीकर काम कर रहे हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल पर अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना, और फेसबुक पेज को फॉलो करना ना भूले। तो मिलते हैं दोस्तों ऐसे किसी नए वीडियो के साथ, तब तक की जय हिंद, जय भारत।